या अल्लाह हम तेरी जहन्नम को नहीं बर्दाश्त कर सकते, हम तेरे गज़ब को नहीं बर्दाश्त कर सकते। या अल्लाह हमसे तो चूल्हे की आग नहीं बर्दाश्त होती, या अल्लाह बिजली की आग नहीं बर्दाश्त होती, या अल्लाह कब्र की आग और जहन्नम की आग बड़ी खौफनाक है। या अल्लाह हम सब की और इस सारे अहले ईमान की हिफाजत फरमाओ। या मेरे मालिक हम गुनाहगार हैं और तू रहीम व करीम है, हम गुनाहगार हैं और तू रहीम व करीम है। ये तेरे महबूब